We'll wait for everybody to join 2-3 minutes more, then we'll start. So in the last class, we were talking about what is value education all about. Okay, I told you the difference between values and skills. Can anybody tell me by the time others are joining, ki values or skills ka kya difference hota hai? हमने कहा था कि need for value education है कि values और skills जो हैं. Good morning, ma'am. Yes, good morning. उन दोनों के बीच ma'am, in skills, method and practice are there. We can practice for any work, then we can get success. For technique of happiness, it is actualized goal in our life is that skill called. And values are ability to choose right or wrong. And behavior of action are based on the values. The question is that what is the relation between values and skills? Ma'am? Yes, Lavina? Ma'am, values tell us that what to do and skills are how to do. ठीक है. Can you give me an example for this? Example? It's very simple. See, I'll give you one example, then you tell me another similar example. Suppose we want to maintain good health. Okay? That is something which is valuable for us. Or somebody wants to, you know, develop a good muscular body. Okay? So that is something which is valuable for that person. Now, the skills will be the methodologies which he will adopt to get that good health. ठीक है, गुड हेल्थ के लिए आप जो भी चीज करते हो स्किलफुली, दैट इज योर स्किल. एंड वैल्यूएबल आपके लिए क्या है? दैट यू वांट टू हैव गुड हेल्थ. बट व्हाट यू डू टू गेट गुड हेल्थ इज द स्किल. यू विल ईट गुड फूड, यू विल डू एक्सरसाइज, वो सारी चीज आपके स्किल सेट में आएंगे. नाउ गिव मी अ सिमिलर एग्जाम्पल. मैम, एक एग्जाम्पल तो हमारे करियर से रिलेटेड ही हो सकता है. बिल्कुल, हाँ, बताओ. हमें जब तक नहीं पता होगा कि हमें क्या करना है, हम पहले हमारा एक्शन प्लान डिसाइड होगा. जब तक वो रोड मैप डिसाइड नहीं होगा, तब तक हमें अपनी डेस्टिनेशन नहीं पता होगी. लाइक सपोज अगर मुझे किसी MNC में जाना है और आसपास काफी लोग हैं जो अपने अपने आइडियाज देते हैं. लाइक किसी को अपने फैमिली बिजनेस में जाना है, या फिर किसी को फ्रीलांसिंग करनी है, या फिर आगे कोई हायर स्टडीज में जाना चाह रहा है. पर खुद का डिसीजन तो खुद ही लेना पड़ेगा. So that is what to do. Lavina, इसको कहते हैं what to do. I want to get a good position in an MNC. I want to set up my own business. ये क्या है? Yes. What to do. Fine. आगे? Yes, ma'am. तो पहले तो स्टेप व्हाट टू डू का होता है. ये हमने डिसाइड कर लिया. अब जब हमें पता चल जाएगा व्हाट टू डू, उसके बाद हम अपना प्लान इम्प्लीमेंट करेंगे. वो होता है हाउ टू डू. राइट. हम
उनके बारे में पता करना चालू कर देते हैं कि कौन कौन सी एमएनसीज हैं, उनके लिए कैसे प्रिपेयर करना है, हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स को हम डेवलप करना चालू कर देते हैं, या फिर हम अपनी पढ़ाई में फोकस होने लग जाते हैं, ऐसा कुछ. सो यू विल बी गेनिंग दैट काइंड ऑफ एजुकेशन और दैट काइंड ऑफ स्किल विच इज नेसेसरी फॉर यू टू गेट वॉट यू वॉन्ट इन योर लाइफ. दिस स्किल कैन बी डूइंग इंजीनियरिंग. This skill can be improving your communication skill. This skill can be improving your any type of technical skills which are necessary to get what you want. So value is something which we think is important for us in our life. And to get that, whatever you do is your skill. So that is the complementarity between values and skills. Or value education ki need isliye padi ki wo humko batati hai ki in dono ke beech ka kya relation hai. Theek hai, hamare jo bhi aspirations hain unko identify karne mein bhi value education bada important role play karti hai. Yahi humne last time padha tha doing what is the need for value education. To need yahi hai. To hame is cheez ko samajhna hai ki hum what to do भी identify करें, उसके बाद हम उसका roadmap बनाएं और how to do को भी करने की सही तरीके से कोशिश करें, so that we can be successful in our lives and we can get satisfaction in our lives. Okay, so that is the basic purpose of value education. Okay, और last time मैंने आपके साथ में need तो करी थी, उसके अलावा I started with the guidelines for value education. अब guidelines, I will again display them before you. And I'll ask you questions on that. बिल्कुल brief में मैं आपको share करती हूँ, तो आप इसमें मुझे explain करिएगा, क्योंकि last time मैंने 3-4 guidelines आपको already explain कर दी थी. Give me a second, let me share my screen with you. So now you can see my screen. Yes, ma'am. Okay. So these are the basic guidelines for value education. और इसे ही इसी guideline की basis पे ही हम बढ़ेंगे towards the content of value education. But ये जो अभी आप screen पे देख रहे हो, these are the guidelines जो हमने last time discuss करी थी. क्योंकि content जब हम सीखने लगते हैं तो उससे पहले हमको एक बार guidelines सीखनी बहुत जरूरी है. So I told you that value education की जो guideline है वो कहती है that it should be universal. Okay, the meaning is written here. Just explain it to me. Universal का क्या मतलब है? I have another set of slides with me. Again, I'll display it. अगर आपको ये चीजें नहीं समझ में आई हो तो. What do you understand by value education is universal? Or what do you understand by value education is rational? Anybody? Ma'am, value education is for humans and humans are all over the world. Mm-hmm. So it is same for all. Mm-hmm. It is not divided country-wise or caste-wise or something. If okay. They are human, then humanity is same, which is universal. Fine. Give me a second. Okay, so now coming back to you. So you said that universal according to you means that value education does not see the differences based on any kind of caste, creed, color, discrimination is not there. So universal ka matlab hota hai, whatever the time is, the principles of value education will remain the same, whichever place you are in. Again, the principles are same, or whoever you are talking about, whether it is an elderly person or it is a small child or it is anybody, for all individuals, the content or, you know, whatever we are studying in value education will remain the same. So its guideline says that value education should be universal in every way. It should apply to everybody at any place, at any time. The second is value education should be rational in nature. Rational means कि हमारी reasoning को appeal करती हुई होनी चाहिए, बहुत ही practical होनी चाहिए. हम
उसको लॉजिकली समझ पाए ऐसी होनी चाहिए. इट शुड नॉट बी सच दैट द प्रिंसिपल्स आर सो रिजिड या इतने डिफिकल्ट हैं कि हम उनको एक्सेप्ट ही नहीं कर पाए. बहुत ही सिंपली सिंपली मतलब हमारे सामने प्रेजेंट होनी चाहिए. जैसे फॉर एग्जाम्पल द प्रिंसिपल ऑफ रिस्पेक्ट. ओके, वैल्यू एजुकेशन सिखाती है दैट रिस्पेक्ट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप्स. सो रिस्पेक्ट इज समथिंग विच वी विल ऑल एक्सेप्ट, है ना. ऐसा नहीं है कि रिस्पेक्ट हम कहें नहीं, हम तो नहीं एक्सेप्ट करते कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए. वी विल नेवर बी एबल टू से. सो जब हम अपने आप से रीजन आउट करते हैं तो हम कहेंगे यस वी शुड रिस्पेक्ट एल्डर्स, वी शुड रिस्पेक्ट आर फेलो बींग्स एंड वी शुड रिस्पेक्ट एवरीबडी हु इज देयर अराउंड अस. ओके, सो दैट्स अ प्रिंसिपल विच इज रैशनल, विच अपील्स टू आर रीजनिंग. वी शुड बी ट्रूथफुल. ठीक है, ट्रूथफुलनेस अगेन इट इज समथिंग विच वी ऑल एक्सेप्ट. करें नहीं करें वो एक अलग बात है, लेकिन जब हम रीजन आउट करने चलते हैं हम कहते हैं हाँ भाई सच, ट्रस्ट इज इम्पॉर्टेंट इन रिलेशनशिप्स. वी नेवर से इट इज नॉट. सो इट शुड बी रैशनल इन एवरी वे. गाइडलाइन कहती है ऐसी चीज होनी चाहिए वैल्यू एजुकेशन में जो उसको बनाए रैशनल. थर्डली, वैल्यू एजुकेशन जो है वो हमारी लाइफ में नेचुरली मतलब प्रेजेंट होने चाहिए उनके प्रिंसिपल्स. राइट फ्रॉम द टाइम वी आर बॉर्न देर आर वेरियस थिंग्स दैट वी हैव सीन हैपनिंग नेचुरली अराउंड अस. ओके, चाहे वो नेचर की बात करें हम, चाहे वो हम अपनी लाइफ के प्रिंसिपल्स की बात करें. द पेरेंट्स यू नो दे आर देयर, दे शो केयर, दे शो अफेक्शन एंड वी शुड ऑल्सो शो केयर एंड अफेक्शन टू देम. सो दैट इज समथिंग विच इज नेचुरली देयर इन आर लाइफ इन ऑल ह्यूमन बींग्स. नेचर की बात करें तो नेचर में मैंने आपको अगर लास्ट टाइम की स्लाइड आपको याद है उसमें बताया था कि ट्री और सीड की जो रिलेशन है वो नेचुरल है. भाई आप सीड बोओगे तो पेड़ निकलेगा उसमें से. जैसा भी सीड बोओगे, मैंगो का सीड बोओगे तो मैंगो का ट्री उसमें से निकलेगा. फर्दर इट विल ग्रो एंड फ्लावर्स विल कम एंड फ्रूट्स विल कम, फिर डिस्पर्सल होगा उसका. तो ये सब चीजें नेचुरली होती हैं. और अगेन समबडी ललित प्लीज डोंट डू दिस, डोंट प्ले विद द स्क्रीन. ओके, सो नेचुरली प्रेजेंट होनी चाहिए कुछ चीजें. देयर इज प्रोविजन इन नेचर फॉर ऑल दीज थिंग्स. देन वैल्यू एजुकेशन शुड बी वेरीफिएबल. अब वेरीफाई हम किसी चीज को कैसे करते हैं? हम वेरीफाई ऐसे करते हैं कि हम तुरंत जाते हैं अपने नेचुरल एक्सेप्टेंस के पास. सपोज समबडी इज टेलिंग अस डजंट मैटर लेट अस चीट. सो तुरंत हम जाएंगे वैल्यू एजुकेशन के पास. वैल्यू एजुकेशन कहती है दैट वी शुड बी ऑनेस्ट. तो हम वेरीफाई करने के लिए उन चीजों के पास जाते हैं विच आर नेचुरली एक्सेप्टेबल टू अस. ओके, और दूसरी हम जो चीज है जिसको हम यूज करते हैं अपनी लाइफ में वेरीफाई करने के लिए वो है हमारा एक्सपीरियंस. अगर हमारा पास्ट एक्सपीरियंस किसी चीज के लिए बहुत अच्छा नहीं है तो हम कभी भी जाकर के उसके थ्रू वेरीफाई नहीं कर पाएंगे और हम उसके अकॉर्डिंग नेचुरल एक्सेप्टेंस के अकॉर्डिंग चीजों को करने की कोशिश करेंगे. अगर अच्छा है पास्ट एक्सपीरियंस, थिंग्स वर्कड आउट एंड वी थॉट दैट दिस इज द राइट वे टू डू द थिंग, अगेन नेचुरल एक्सेप्टेंस और एक्सपीरियंस दोनों को मिला के हम चीजों को वेरीफाई करते हैं वेदर दे आर करेक्ट और वेदर दे आर रॉन्ग. सो दैट इज अनदर गाइडलाइन फॉर वैल्यू एजुकेशन की ये वेरीफिएबल होनी चाहिए. देन द फिफ्थ एस्पेक्ट इज ये ऑल एनकम्पैसिंग होनी चाहिए. हमारे एग्जिस्टेंस के सारे पार्ट्स को कवर करती होनी चाहिए. वेदर इट इज आर एग्जिस्टेंस एट द लेवल ऑफ सेल्फ, वेदर इट इज एट द लेवल ऑफ द अदर दैट इज विद द फैमिली और विद द सोसाइटी और विद द नेचर. वैल्यू एजुकेशन के प्रिंसिपल्स ऐसे होने चाहिए विच कवर ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन एग्जिस्टेंस. हम प्रोफेशनल लाइफ में क्या करेंगे वो भी इसमें कवर होगा. हम अपनी नॉर्मल फैमिली लाइफ में क्या करेंगे वो भी इसमें कवर होगा. ठीक है, हम जिस भी एस्पेक्ट की बात करें वी विल सी दैट इट शुड कवर. वैल्यू एजुकेशन शुड बी ऑल एनकम्पैसिंग, मींस कवरिंग एवरीथिंग अराउंड अस एट एवरी लेवल ऑफ आवर एग्जिस्टेंस. दैट इज हाउ वैल्यू एजुकेशन शुड बी. प्लीज डोंट पुट ऑल दीज साइंस ऑन द स्क्रीन. प्लीज डोंट राइट ऑन द स्क्रीन. Whosoever, I told who was doing it. I can see you.
मैम समर वेकेशन होने वाला है क्या हमारा? नहीं बेटा अभी तो नहीं हो रहा है, क्लास के बीच में सब समर वेकेशन ही तो चल रहा है, और क्या चल रहा है? अरे मतलब ऑनलाइन क्लास डेढ़ साल छुट्टियां चल रही है भाई, और क्या चाहिए आप बोलो। अच्छा वांट टू टॉक टू मी? हां बोलो, क्या कह बोलो, क्या कह रहे हो ना मैम, इसलिए पूछा। बेटा आरटीयू का भी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, आपको पता है लास्ट नोटिफिकेशन वाज दैट वी शुड स्टार्ट विद योर सेकंड सेमेस्टर क्लासेस। ठीक है, मैं कॉलेज कब खुलेंगे मैम? बेटा कॉलेज खुल सकते हैं कैसे हालातों में, यू नो व्हाट इज हैपनिंग ऑल अराउंड अस। करण आप चाहते हो खुलने चाहिए? अभी तो सेफ, हम भी सेफ हैं, तुम भी सेफ रहो, अभी तो हम ये चाहते हैं, हम बिल्कुल नहीं चाहते कि तुम अनसेफ हो और हम भी अनसेफ हो। ये टाइम निकल जाए, जस्ट प्रे टू गॉड कि किसी तरह से ये टाइम निकल जाए, दैट्स इट। ये जो अगले 15-20 दिन है ये किसी तरह निकल जाए, अगर थिंग्स बेटर होती हैं उसके बाद में, ऑफ कोर्स पहले तुम्हारे एग्जाम्स होंगे, उसके बाद क्लासेस विल रिज्यूम। आप भी समझते हो इस बात को? ओके, आई होप एवरीबॉडी इज ऑल राइट। पेपर होंगे क्या मैम फर्स्ट सेमेस्टर के? बिल्कुल होंगे, क्यों नहीं होंगे, अगर चीजें सही हो जाएंगी तो कंडीशन में थोड़ी होगा, तो बेटर होंगी ना कंडीशन, कभी तो एक महीने बाद मैम ज्यादा टाइम हो जाएगा तो कैंसिल भी हो सकता है ना, प्रमोट कर सकते हैं हमको। नो आईडिया, नथिंग, अभी तक कोई आईडिया नहीं, आरटीयू विल डिसाइड ऑल दिस। आप तो पढ़ते जाओ, आगे का पढ़ो, पीछे का रिवाइज कराएंगे, अगर एग्जाम होते हैं तो वील क्विकली रिवाइज और फिर हम आपको एग्जाम दिलवाएंगे। So you don't have to bother, हमने तैयारी कर रखी है आपके लिए, बहुत सारे हमने question banks भी बना रखे हैं, so आपको पूरी help करेंगे जिससे कि आप अच्छा कर पाओ exams होते हैं तो exams में। ठीक है, can we resume? Ma'am? Ma'am? Yes, ma'am, अगर exams नहीं होते हैं तो फिर practicals भी नहीं होंगे क्या? नहीं, एग्जाम होंगे तो प्रैक्टिकल भी हो जाएंगे, अगर आपको यहाँ मान लो बुलाते हैं एग्जाम देने के लिए तो प्रैक्टिकल भी लेंगे साथ के साथ आपके। नहीं मैम, इन केस एग्जाम्स राइटिंग एग्जाम्स अगर कैंसिल हो जाते हैं इस सिचुएशन को देखते हुए तो बाद में हमारे एक्सटर्नल्स नहीं, फिर भी नहीं होंगे क्या? नहीं, फिर ऑनलाइन लेंगे प्रैक्टिकल, हमने लास्ट टाइम वाइवा एंड ऑल लिया था ऑनलाइन, पिछली बार भी हम ले चुके हैं, सो डोंट, आप बॉदर मत करो मैम, मतलब जो हमने असाइनमेंट्स वगैरह बनाए उनका फायदा मिलेगा ना हमें, जो असाइनमेंट आपके जो भी है करण, देखो वी डोंट नो अभी, जस्ट वेट एंड वॉच व्हाट एवर द सिचुएशन इज, आपकी मार्किंग कैसे करेंगे वो हम आपको बताएंगे, आप बॉदर मत करो बिल्कुल भी। ठीक है, सो वील बी टॉकिंग अबाउट इट एज एंड व्हेन द सिचुएशन कम्स, है ना? यस मैम, यस मैम। So let's continue now. Let me again share my screen. Eight minute. Just give me a second. ओके, सो कमिंग टू ऑल एनकंपैसिंग, मैंने बताया आपको कि वैल्यू एजुकेशन की गाइडलाइन कहती है दैट इट शुड कवर ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ आवर एग्जिस्टेंस, एंड फाइनली वैल्यू एजुकेशन की क्या गाइडलाइन है कि जितना भी हम वैल्यू एजुकेशन में सीखते हैं हम ह्यूमन बीइंग्स, ओके, इट शुड ऑल लीड टू हार्मनी, दैट इज एवरीबडी टू शुड लिव पीसफुली टुगेदर। हार्मनी कब होती है? जब आपस में सारी एंटिटीज ऑफ नेचर हार्मनी में रहते हैं, ये नहीं कि हम एज अ ह्यूमन बीइंग नेचर के बैलेंस को डिस्ट्रॉय करें, हम एज अ ह्यूमन बीइंग एक दूसरे से कॉन्फ्लिक्ट करें एंड देन यू नो थिंग्स दे बिकम
अनमैनेजेबल, ऐसा नहीं होना चाहिए. सो फाइनली कैसा होना चाहिए, दैट ह्यूमन बींग्स स्टार्ट लिविंग इन हार्मनी विद ईच अदर. वी एज अ ह्यूमन बींग स्टार्ट लिविंग इन हार्मनी विद द सेल्फ, विद द अदर्स इन आवर फैमिली, इन आवर सोसाइटी, एंड वी ऑल्सो लिव इन हार्मनी विद द नेचर. ओके, नेचर को कंजर्व करें, एक्सप्लॉइट नहीं करें, ये सारी चीजें हम जब करेंगे देन ओनली देर विल बी पीस एंड हार्मनी. और गाइडलाइन कहती है दैट वैल्यू एजुकेशन इतना चीजें आपको करा दे और इतनी चीजें आपको सीख लें आप, जिससे कि फाइनली आप यू स्टार्ट लिविंग इन हार्मनी विद ईच अदर. ओके, सो दैट इज द गाइडलाइन फॉर वैल्यू एजुकेशन. एनी गाइडलाइन यू वांट मी टू एक्सप्लेन अगेन? यूनिवर्सल, रैशनल, नेचुरल, वेरिफिएबल, ऑल एनकंपैसिंग एंड लीडिंग टू हार्मनी. So we can move further then. Okay. Now coming to content. अब content means value education में क्या क्या चीजें आती हैं, इसके scope में क्या पढ़ा जाता है, वो तो guidelines थी जो हमने पहले पढ़ी. Now we move on to what is the content of value education. Now what is value education? It is a subject which will help us to understand what is valuable for the happiness of human being. ओके, क्या चीज जरूरी है जिससे कि हम अपनी लाइफ में कंटेंटमेंट ला सकें और हैप्पीनेस ला सकें. इट इंक्लूड्स ऑल डायमेंशंस ऑफ आवर लिविंग, हमारे थॉट्स, हमारा बिहेवियर, हमारा वर्क करने का तरीका और हमारे अंदर रियलाइजेशन और अंडरस्टैंडिंग. ये सारी चीजें कंटेंट ऑफ वैल्यू एजुकेशन है. मतलब वैल्यू एजुकेशन में हम इन चीजों को पढ़ेंगे कि हमारे थॉट्स, हमारा बिहेवियर, हमारा वर्क, हमारी अंडरस्टैंडिंग कैसे आती है. और ये हम किन लेवल्स पे पढ़ेंगे? एट द लेवल ऑफ इंडिविजुअल, मतलब सेल्फ के लेवल पे, एट द लेवल ऑफ फैमिली, एट द लेवल ऑफ सोसाइटी एंड एट द लेवल ऑफ नेचर. अब देखो यहाँ पे एग्जाम्पल भी है. Value education covers all four dimensions, our thoughts, behavior, work and understanding. In thought, hum kya chahte hain? We want to have clarity. Agar hum thoughts ki baat karein, to hum kya chahte hain? Hamari thoughts mein clarity ho. We should be in a state of solution, not in a state of confusion or in a state of problem. Agar hum baat karein apni thoughts ki, to hamari thoughts mein clarity chahiye humko. Aur solutions chahiye hamare thoughts mein. हम नहीं चाहते हमारी लाइफ में कोई कंफ्यूजन. अभी आपकी लाइफ में कंफ्यूजन है, मैम एग्जाम होंगे नहीं होंगे, तो आप इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए क्या चाहते हो? कि मेरी लाइफ में क्लैरिटी आए. ओके, सो ये क्लैरिटी जो है ये सिखाता है वैल्यू एजुकेशन. कहीं ना कहीं हमको अपनी थॉट्स में क्लैरिटी लानी ही पड़ती है. कंफ्यूजन की स्टेट से हम मूव किस तरफ करना चाहते हैं? टूवर्ड्स अ स्टेट ऑफ क्लैरिटी. तो आप क्या करते हो? आप मुझसे पूछोगे, आप वेबसाइट देखोगे, कुछ ना कुछ आप करोगे सो दैट यू कैन गेट क्लैरिटी. एवरीबडी वॉन्ट्स इट. ओके, देन इफ आई टॉक अबाउट बिहेवियर एज एन इंडिविजुअल, हाउ शुड आर बिहेवियर बी विद ईच अदर, विद आवर सेल्फ. हमारा बिहेवियर सेल्फ के साथ ऐसा होना चाहिए कि हमारी सेल्फ में और हमें हार्मनी हो. अभी हम पढ़ेंगे आई एंड बॉडी के बारे में, आगे चैप्टर्स हैं सारी इन चीजों के लिए. तो बिहेवियर हमारा किस तरीके का हो जिससे हम सेल्फ के साथ भी अच्छे से रह सकें, हमारा बिहेवियर हमारे फैमिली मेंबर्स के साथ कैसा हो, हमारा बिहेवियर इस सोसाइटी में कैसा हो. ठीक है, हम नहीं चाहेंगे कि हमारा बिहेवियर ऐसा हो जिससे कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट हो, और कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट होंगे तो ह्यूमन हैप्पीनेस नहीं होगी. ह्यूमन हैप्पीनेस नहीं होगी दैट मीन्स वी आर नॉट अंडरस्टैंडिंग वैल्यू एजुकेशन. अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो भी हम हैप्पी नहीं हो पाएंगे. हम अगर सही तरीके से वर्क नहीं करेंगे, नेचर को एक्सप्लॉइट करेंगे अपने वर्किंग स्टाइल में, या दूसरों को हार्म करेंगे अपने वर्किंग स्टाइल में, अगेन वी विल बी क्रिएटिंग प्रॉब्लम्स फॉर अदर्स, वी विल बी क्रिएटिंग प्रॉब्लम्स फॉर नेचर आल्सो. बहुत सारे एग्जांपल्स आप ले सकते हो. अभी एक्टिविटीज हम नहीं कर रहे हैं बेटा, इसकी एक्टिविटीज भी हैं, प्रैक्टिकल भी है इसका. तो उसमें आपसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन, एक्टिविटी की अगर बात करें तो क्या चीजें आप सोचते हो कि आप human beings, not only you as human beings, क्या चीजें ऐसी हैं जो human beings करते हैं जिससे कि society में problems create होती हैं? क्या ऐसी चीजें हैं human beings करते हैं जिससे कि nature में problems create होती हैं? बताइए, आप ऐसी general बता दो. बताओ क्या चीजें हम ऐसी करते हैं जिससे कि problems create हो सकती हैं? Anybody? नेचर में? हाँ, नेचर में बताओ.
मैं मशीनरी का ज्यादा यूज करते हैं, उसके बाद मतलब कुछ ऐसे काम करते हैं जिससे कि नेचर को बहुत नुकसान होता है। हाँ, बहुत सारे आप ऐसे काम कर सकते हो, आप पोल्यूशन क्रिएट कर सकते हो, आप पोल्यूशन क्रिएट करते हो तो उससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है, ट्रीज कट करते हो, एज ए ह्यूमन बीइंग हम बहुत सारे ऐसे काम करते हैं। अगर हमारे अंदर मान लो अंडरस्टैंडिंग नहीं है और हमारा वर्किंग स्टाइल ऐसा है कि हम नेचर को हार्म करते चलेंगे, दैट मीन्स वी आर नॉट क्रिएटिंग हार्मनी, वी विल बी क्रिएटिंग फियर। आज ये जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं, इतनी बड़ी ये डिजीज है, ये भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह से है। ह्यूमन बीइंग वाज नॉट रियलाइजिंग दैट दे आर स्पॉइलिंग द बैलेंस ऑफ नेचर बाय डूइंग थिंग्स व्हिच हैव ब्रॉट ऑल दीज वायरसेस टू द अर्थ, टू द प्लेस वेयर पीपल आर देयर। भाई फॉरेस्ट काटे, फॉरेस्ट में ये बहुत सारे एग्जांपल के तौर पे देख सकते हैं, जैसे हमने बहुत सारे फॉरेस्ट काटे बिल्डिंग्स बनाने के लिए, तो ऑक्सीजन की बहुत कमी हो गई, तो अभी क्राइसिस में पता चल रहा है कि पेड़ नहीं काटने चाहिए थे फालतू में। Yes, yes. And these, all these viruses, they were existing in those, they were hidden in those forests. ये जो इतने viruses और ये सब आ गए हैं, हम सबको harm कर रहे हैं, तो ये वहाँ nature में hidden थे, कहीं ना कहीं ये nature में human beings तक नहीं पहुँच पा रहे थे, but because we have exploited the nature, all this has come on us, चाहे हम कुछ भी कहें। There's a beautiful documentary, अगर time मिलता है मैं आपको दिखाऊंगी, मेरे को मिल जाती है तो, कि कैसे हमने इन viruses को उस particular forest cover में से निकाल के कैसे हम इसको out in the world हम ले आए हैं, जिससे कि ये आज human beings के लिए इतना बड़ा threat बन चुके हैं। Okay, so this has created fear, but हम क्या चाहते हैं, fearlessness चाहते थे हम, ऐसे ही हम अपनी फैमिली में या सोसाइटी में रिलेशंस में क्या चाहते हैं, ट्रस्ट चाहते हैं। जब ट्रस्ट नहीं होता तो अगेन फियर आ जाता है। ट्रस्ट मान लो नहीं होगा, हम सोसाइटी में टेररिज्म बढ़ेगा या और भी कोई तरह की इस तरह की एक्टिविटी बढ़ेगी जो लोगों के बीच में एक डर का माहौल क्रिएट करेगी, तो ट्रस्ट नहीं होगा, तभी तो डर आता है। सो वी ऑल वॉन्ट फियरलेसनेस, वी ऑल वॉन्ट ट्रस्ट। आज कितना डर है हमारे अंदर कि हमारा क्या होगा पता नहीं, देयर इज नो ऑक्सीजन, इफ यू फॉल सिक व्हाट विल हैपन। तो हम सब चाहते थे फियरलेसनेस, लेकिन हमारी सोसाइटी में फियर क्रिएट हो गया, मिस्ट्रस्ट भी क्रिएट हो गया, बहुत सारे लोग होर्डिंग कर रहे हैं, गवर्नमेंट उसके लिए मेजर्स उठा रही है जिससे कि होर्डिंग नहीं हो ऑक्सीजन की, इतने सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं बिकॉज ऑफ ऑल दिस। ओके, सो दैट इज व्हाट इज हैपनिंग अराउंड अस, and we don't want this to happen, we always wanted ki there should be harmony, there should be fearlessness, but that is not happening in the society. So value education in cheezon ko sikhati hai ki kaise hum inko achieve kar sakte hain. Now let's move on to the process of value education. Now what is the process of value education? The process is that of self exploration. Ab वैल्यू एजुकेशन का जो प्रोसेस है वो ऐसा होता है जो हमें हमारी इननेटनेस यानी हमारे को अंदर से स्टडी करना सिखाता है, एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड द प्रोसेस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन। इसके अंदर दो चीजें आती हैं, दैट इज व्हेन यू आर डूइंग सेल्फ एक्सप्लोरेशन, आप चीजों को दो लेवल्स पे वेरीफाई करिए। पहला लेवल है चीजों को आप नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेसिस पे वेरीफाई करिए, ये हमने पढ़ा था गाइडलाइंस में कि वैल्यू एजुकेशन वो सिखाती है जो चीजें नेचुरल होती हैं। तो जब आप अपने आप अंदर से अपने आप को समझें, एक्सप्लोर करें, तो आप वेरीफाई किस बेसिस पे करेंगे, नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेसिस पे। नेचुरल एक्सेप्टेंस कंसिस्ट ऑफ, अभी इसके बाद मैंने डेफिनेशन दी है नेचुरल एक्सेप्टेंस की नेक्स्ट स्लाइड पे, it consists of all those things which are naturally present in lives of all human beings, and experiential validation is we start validating things on the basis of our experience in our life. So whenever some problem comes before us, whenever a proposal is there in front of us, to hum verify kin basis pe kare, natural acceptance ke basis pe aur experiential validation ke basis pe, isi ke through hum apne aap ko study kar payenge. It is a process to find out what is valuable to me by investigating inside myself, by understanding what is right for me, what is true for me. It all has to be judged by myself, not by somebody else. Do you want somebody else to keep on dictating you in your life? No. You always want to do
सेल्फ एक्सप्लोरेशन, आप अपने आप को अपने अंदर से समझिए और एक्सप्लोर करके और फिर आप राइट डिसीजन पे आइए. थ्रू सेल्फ एक्सप्लोरेशन वी गेट द वैल्यू फॉर आवर सेल्फ, दैट इज व्हाट इज इम्पॉर्टेंट फॉर मी. ये हम कब समझ पाते हैं? जब हम सेल्फ एक्सप्लोरेशन करते हैं. नाउ सी व्हाट इज नेचुरल एक्सेप्टेंस. इसकी डेफिनेशंस आती हैं एग्जाम में, इसको आप समझ लीजिए क्या है. इट इज अनकंडीशनल एंड टोटल एक्सेप्टेंस ऑफ द सेल्फ, द पीपल एंड द एनवायरमेंट. अनकंडीशनल मीन्स कीप असाइड ऑल द थिंग्स दैट आर हैपनिंग अराउंड यू. थिंक ऑफ ऑल दोज एस्पेक्ट्स जो हमारी लाइफ में नेचुरली आते हैं. ठीक है, तो नेचुरली हमारी लाइफ में क्या आती है? सारी वैल्यूज आती हैं. वैल्यूज क्या क्या होती हैं? जो हमारी रिलेशंस की वैल्यूज होती हैं, जिसमें आ जाता है ट्रस्ट, रिस्पेक्ट, केयर, अफेक्शन, जेनरोसिटी. ये बहुत सारी वैल्यूज हैं जो हमारी लाइफ में आ जाती हैं, आती हैं, शुरू से हमने पढ़ी हैं और शुरू से हमने अपनी लाइफ में संस्कार मिले हैं हमको अपनी फैमिली से, जो हमने सीखी हैं कि हमें ट्रस्ट क्रिएट करना है, हमें केयर एंड अफेक्शन रखना है, हमें नेचर को प्रिजर्व करना है, नेचर आपस में अपने बैलेंस को मेंटेन करता है. ये सारी चीजें हमने अनकंडीशनली सीखी हैं. ये नहीं कि हमने कंडीशनली देखा तब हमने सीखा, ये हमने नेचुरली समझी हैं अबाउट पीपल, अबाउट द सेल्फ एंड अबाउट द एनवायरमेंट. इट ऑल्सो रेफर्स टू द एब्सेंस ऑफ एनी एक्सेप्शन फ्रॉम अदर्स. ये नहीं कि किसी ने हमको कुछ बता दिया तो वो हम नेचुरल मान लें, हम उसको नेचुरल नहीं मान सकते. हम उन चीजों को नेचुरल माने जो हमारी लाइफ में शुरू से हमने देखी हैं और जो हमने देखा है कि वो हो ही रही हैं. डोंट डू इट बिकॉज समबडी एल्स इज टेलिंग यू. किसी ने आपसे कह दिया यू गो एंड हेट समबडी या उस रिलीजन के लोगों को हेट करने लग जाओ. नेचुरली क्या कहती है? वी शुड लिव पीसफुली विद ईच अदर. लेकिन हमको किसी ने कह दिया एक्सेप्शनली फ्रॉम अदर्स, हमने हमसे किसी ने कह दिया नो गो एंड हेट सच पीपल, डू दिस थिंग because you need it, because somebody else has said it, you start doing it, don't do it. So once we fully and truly commit ourselves on the basis of natural acceptance, to hamare andar harmony aayegi. Nahi to hum kya karenge? Hum hamesha dusron ke according chalte jayenge. Inner harmony hamare andar kabhi nahi aayegi. Agar humne natural acceptance ke basis pe apne aap ko commit kar diya, to inner harmony bhi aayegi. ट्रैंक्विलिटी माने पीस भी आएगा और एक फुलफिलमेंट यानी सेटिस्फैक्शन की फीलिंग भी आएगी. सो नेचुरल एक्सेप्टेंस इज द वे टू एक्सेप्ट ऑल द गुड थिंग्स इन नेचुरल मैनर. सारी अच्छी चीजों को जब हम नेचुरली एक्सेप्ट कर लेते हैं तो हमारे अंदर हार्मनी, ट्रैंक्विलिटी और फुलफिलमेंट आता है. लेकिन ऐसा होता नहीं है. दिस इज समथिंग विच इज वेरी idealistic. We keep on being influenced by others. We keep on being influenced by those things which attract our attention. Okay. We keep on being influenced by the success of other people. If we see somebody is doing this and they are getting this, to hum usse turant influence ho jate hain. Lekin jab bhi hum aisi cheezon se influence ho, go back to what you really want. And what you really want to be, and then decide what is right for you. Decide according to natural acceptance. The second thing, experiential validation. Ye last cheez hai jo aaj hum karenge. It is a process that infuses direct experience with the learning of environment. Jo hamari life ka direct experience hai, usko hum kisse jod dein? Environment ki learning se aur jo bhi content hai uski learning se. When what we already believe to be true of us is validated according to the situation or the phenomena or the outcomes, ठीक है, कई सारी चीजें होती हैं जो हम believe करते हैं कि वो सही हैं, to be true for us, is validated by some situations or phenomena or outcomes. अब क्या होता है, कई बार situation अलग अलग होती है. कोई फिनोमिना है, वो फिनोमिना मीन्स कोई प्रोसेस है, वो अलग होता है या उसका आउटपुट अलग होता है. तो हम जितना भी हमारा रियल लाइफ एक्सपीरियंस है उसके थ्रू उन सिचुएशंस को, उन प्रोसेसेस को, उन आउटकम्स को स्टडी करते हैं. वी मे टर्म इट एज एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन. तो जब हम चीजों को वैलिडेट करते हैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, देन व्हाट हैपेंस?
we start understanding things in the right manner. We take help of natural acceptance, use our experience, and then we validate. It may be regarded as something which is philosophical and methodology, in which direct experience and focused reflection of the individual, it helps to increase our knowledge, it helps to develop our skills, और हमारे संस्कारों को भी क्लेरिफाई करने में मदद करता है. तो जब भी हम सेल्फ एक्सप्लोर करें तो हम नेचुरल एक्सेप्टेंस और अपने एक्सपीरियंस को कंबाइन करके करें, चाहे सिचुएशंस डिफरेंट हों, चाहे प्रोसेसेस अलग हों, चाहे उनके आउटपुट्स अलग हों, लेकिन हम इन दोनों चीजों का यूज करके फाइनली डिसाइड करें व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग. हो सकता है ये बड़ा फिलोसफिकल हो, लेकिन फोकस्ड रिफ्लेक्शन जब हम करेंगे तो हम हमेशा राइट अंडरस्टैंडिंग की तरफ बढ़ेंगे, विच इज व्हाट वैल्यू एजुकेशन टेल्स यू. नाउ एनीबॉडी वांट्स टू आस्क एनीथिंग हियर, आई विल स्टॉप शेयरिंग माय स्क्रीन विद यू. किसी को कुछ पूछना है इसमें? एनी डाउट्स एनीबॉडी? बिकॉज आप जो आगे हम पढ़ेंगे वो सब का बेसिस यही सब है, नेचुरल एक्सेप्टेंस, एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन, ये सब चीजें हम इसी में पढ़ेंगे. एनीथिंग यू वांट टू आस्क, एनी डाउट्स हियर? यस बेटा, किसी को कुछ पूछना है? अरे इतना तो बोल दो, समझ में आया कि नहीं? नो मैम, कुछ नहीं पूछना, समझ में आ गया. समझ में आया? और बाकी लोग, खुशी, नयन, प्रशांत, लवीना, निखिल, प्रदीप, पीयूष, प्रणव, आई होप यू ऑल आर देयर. यस मैम, आ गया सुन में, मैं आ गया सुन में. ऑल्दो ये बहुत क्या कहना चाहिए, बहुत आइडियलिस्टिक चीजें हैं जो हम पढ़ते हैं वैल्यू एजुकेशन में, लेकिन कहीं ना कहीं इंटरेस्ट आप लो इसको, समझो एंड ट्राई टू अप्लाई इट इन योर लाइव्स. इट विल हेल्प अस टू डील विद दिस सिचुएशन आल्सो. पढ़ना तो पड़ेगा ना, ऐसे मत पढ़ो बर्डन की तरह, तो अच्छा है. बोरिंग सब्जेक्ट लग रहा है? बोरिंग नहीं है, बहुत बोरिंग लग रहा है. थोड़ा सा बेटा सरमन है, सरमन समझते हो? SERMON, सरमन मीन्स व्हेन यू आर गिविंग प्रवचन टाइप्स टू समबडी.